दोस्तों, तो आज का व्लॉग शुरू करते हैं जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आज हम लेके आए हैं बाज़ार से नन्हे नन्हे चीक जो कि बहुत ही खूबसूरत हैं। ये देखें, और इनके लिए छोटा सा हाउस भी बनाया है ताकि इसमें ये मज़े से रह सकें। ये देखें, और इनके लिए आज भी खुराक भी लेकर आएंगे ताकि ये जल्दी जल्दी बड़े हो जाएं। माशाल्लाह बहुत ही प्यारे और मासूम हैं।